रवि सिंह खालसा वालों नू भाई साढ़े वालों सल्यूट है जी, सल्यूट है जी। उन्होंने दिल में मुसलमानों वास्ते जिहड़ा प्यार मुहब्बत जिहड़ा जज्बा देखा है, इस मुश्किल की घड़ी दे विच असी होर किसी दे दिल दे विच नहीं देखा। इस तरह ही बहुत सारे मुस्लिम ममालक सी, बहुत सारे साडे हमसाए सी, बहुत सारे सानू जानन वाले सी, लेकिन जो काम रवि खालसा वालों ने करता ना वो किसी ने नहीं किया। चलो देखते हैं पहलों कि रवि खालसा वालों ने पाकिस्तानी भरावों वास्ते इस मुश्किल की घड़ी दे विच की किया है, फिर करते हैं रिएक्शन। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਡੇ ਮੂਹਰੇ ਲੱਗੀਆਂ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਆਈ ਲਾਈਕ ਟੂ ਥੈਂਕ ਆਲ ਦਾ ਵਾਲੰਟੀਅਰਸ ਇਨ ਪੰਜਾਬ, ਇਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਸਿੰਧ ਐਂਡ KPK ਏਰੀਆਸ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੈਟ ਆਰ ਕੈਰੀਇੰਗ ਆਊਟ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ voluntary work on behalf of Khalsa Aid and for the people of Thank Pakistan. Thank you so much, sir. So, pehla main dhanwad kita sare sevadaran da, ki je assi sade ko sevadar change nahi hunde assi kuch nahi kar sakde. So, ek passe Jaskaran Singh te unhan de singh lagge ho itthe Sindh, dooje passe bhai Nasir Tilon, bhai Bakar te Pinder te unhan di team jehdi Punjabi Lehar ton dooje ilake lagge ho te bhai Shahid di team idhar lagge ho KP area de vich. ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਹਰ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਖਾਲਸਾ ਜਿੱਥੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦਿਖਾ ਲਈਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ ਭਈ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਖਰਚਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸਾਡੇ ਆਫਿਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਈਮੇਲ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਦੇਣੀ ਆ ਭਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੜ੍ਹ ਲਈ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਭਈ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵਾਲੰਟੀਅਰ ਮੂਹਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਪਲੈਨ ਆ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਵਨ ਪਹਿਲਾਂ ਫੇਜ਼ ਵਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਟੇਜ ਦਾ, ਇਹ ਫੇਜ਼ ਟੂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਰੀਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਉੱਥੇ ਖਰਚਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸ਼ੱਕ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਭਈ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ। ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ £1,00,000 ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੜ੍ਹਾਂ ਲਈ, ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ £1,00,000 ਹੋ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਬਣ ਗਿਆ ਖਰੇ ਢਾਈ ਕਰੋੜ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਰੁਪਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਬਣ ਗਏ ਉਹ। ਅਤੇ ਕਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਵਰਲਡ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਗਰੁੱਪ ਨੇ $1,00,000 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਾਲਰ ਦਿੱਤਾ, ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਫੰਡ ਰੇਜ ਐਂਡ ਹੋਗੀ। ਅਤੇ ਕਨੈਕਟ ਰੇਡੀਓ FM ਨੇ ਕਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ $1,50,000 ਡਾਲਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ। So in the UK we collected about 100,000 pounds, British pounds, for the Pakistan floods, and in Canada we collected about 250,000 Canadian dollars so far minimum, and that's roughly about 6.5 crore in Pakistani rupees. Asi har var kehne pe je asi fundraising karde ha tade samne gal kariye kyunki kai jathebandiyan jidda hun Punjab vi hade ha, main ghadi ghadi kehna sada kam halta vi chalda 2019 lakke halta vi chalda ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਕੰਮ ਸਲੋਅ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜੀ ਮਹੀਨੇ ਦੋ ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਮੀਡੀਆ ਚੱਲ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਈਏ, ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਦੌੜ ਜਾਈਏ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੈਰਿਟੀ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿੱਥੇ ਖਰਚੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਫਿਸ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਚੈਰਿਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ, UK ਦੀ ਰੈਗੂਲੇਟਰੀ ਬੋਡੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਚੈਰਿਟੀ, ਸਾਡੀ ਚੈਰਿਟੀ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ। ਜੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਵੇ, ਮਿਸਟੇਕ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹਰ ਚੈਰਿਟੀ ਕਰਦੀ, ਪਰ ਮਿਸਟੇਕ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਭਾਈ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਆ, ਇਨਸਾਨ ਮਿਸਟੇਕ ਕਰਨੇ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਕਰਨੇ ਉਹ ਗਲਤ ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 1 crore, ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ £1,00,000 UK ਦਾ, $2,50,000 ਹੋ ਗਿਆ ਡਾਲਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਦਾ, ਸੋ 6.5 crore ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਰੁਪਏ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸੈਕਿੰਡ ਫੇਜ਼ ਹੋਊਗਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਆ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਭਾਈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਲਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਸੀਨੀਅਰ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਟੀਮ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗੇ ਹੋ ਸੇਵਾਦਾਰ ਜਿੱਦਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੋਰ ਵੀ ਯੂਰੋਪਿਆ, ਅਤੇ ਇਕੱਲਾ ਪਿੰਡ ਕੀ ਅਸੀਂ 1-2 ਪਿੰਡ ਚੱਕੀਏ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਪਲਾਨ ਬਣਾ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 6.5 crore ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਲੱਗੂਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੜ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਆ ਖਾਲਸਾ ਏਡ ਦਾ,
क्योंकि जे कोई भी शिकायत या खालसा की किसी बंद की कोई चैप्टर की कह सारी चैप्टर सारी दुनिया ईमेल भी कर सकते हैं खालसा एड वैबसाइट तो वह हैगी info@khalsaaid.org खालसा एड एक वर्ड बन जाता दो विच ए आ जाए info@khalsaaid.org लिख सकते अटेंशन ऑफ रवि सिंह सो असि ना बहुत कोशिश कर रहे हैं भाई सारे जो सारे चैप्टर आ इंडिया यूके यूएसए कनेडा हूँ आस्ट्रेलिया भी रजिस्टर हो जाना हर तरह की खुली चीज हो अकाउंटिंग जिदा चैप्टर किदा रन कर रहे हैं कौन ट्रस्टी आदि बिल्कुल टोटल इंडिपेंडेंट टोटल ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए है किसी एक खालसा किसी एक बंदे की नहीं मैं इतने आया तो मतलब मैं कंट्रोल करता हाँ सारी सारा सलाह होंगी जे किसी मैं कई बार गलत भी करदा सोच कह लो भाई कह लो भाई कुछ करना हो प्रोजेक्ट सो काम बहुत पायो आ सारी दुनिया सेवा चलती है अफरीका चलती इराक चलती पंजाब बड़े बड़े चैप्टर उनका धन्यवाद भाई ओह सानू सपोर्ट करते बहुत डट के मुहरे सेवा कर रहे तो हूँ असी तुम जो हम हिसाब दिता पाकिस्तान का मैं गारंटी करदा भाई जो भी कोई सानू होर भी फंडिंग आऊगी फंड रेजिंग आऊगी असी अपनी वैबसाइट से हूँ अगले हफ्ते ला देना टोटल फंड रेज किन्ना होया तो किहड़े देश च किन्ना इकट्ठा होया वो तुहानू असी बिल्कुल फुल रिपोर्ट देवांगे सो जे असी कुछ काम ठीक नहीं कर रहे तो सानू इनफॉर्मेशन भेज सकते हैं सानू अपने आइडिया भेज सकते ईमेल से info@khalsaaid.org साडी वैबसाइट भी है khalsaaid.org सो जिहड़ी साडी वैबसाइट आ www.khalsaaid.org ये साडी वैबसाइट आ सो कई बार मैनू मेरी सेहत बारे पुछदे आ थैंक यू तुहाडे प्यार दा हुण 8 हफ्ते हो गए आ किडनी दा मेरा ट्रांसप्लांट होया ते अज भी ब्लड टेस्ट आ गए आए आ देख लो सो कोई ना कोई काम रहिंदा ही आ रोज ही हर हफ्ते दो तीन बार ब्लड टेस्ट होंगे चैकअप होंगे पर यह मतलब नहीं असं भाई कोई बहाना बनाईए भी तुम रिपोर्ट नहीं देते जो पैसे कट्ठे सू दिने करके इनी मेहनत करके तुम हिसाब नहीं देते हाँ ये कभी नहीं होगा सारे चैप्टर असी थोड़े मूहरे कुछ नहीं गए थोड़े सपोर्ट तो बगैर असं कुछ नहीं गए थोड़े प्यार तो बगैर असं कुछ नहीं गए तो साढ़े प्रोजेक्ट सारे पास बढ़ रहे हैं पंजाब बढ़ रहा है इराक बढ़ रहा है अफ्रीका बढ़ रहा है हूँ पाकिस्तान भी बढ़ूगे पर मैं यही बेनती करदा सारे नूं जिहड़े पाकिस्तान च हड़ आए आ इह नहीं पे कल्ला पाकिस्तानी क्योंकि पाकिस्तान करके असीं पिछे हट जाइए यह इंसानियत की गल है मैं पहले भी 100 वारी कहा इंसानियत दे कोई बॉर्डर नहीं हुंदे बॉर्डर तो बंदियां ने बनाए आ बंदियां ने बॉर्डर बनाए रब ने बॉर्डर नहीं बनाए रब ने बंदे बनाए आ पहला बंदे बनाए फिर बॉर्डर बनाए साडा खालसा एड का मकसद आ असीं इंसानियत इंसान देखते हैं पहला फिर कभी बॉर्डर कहीं देखते तो जिथे मर्जी डिजास्टर हो जो मर्जी धर्म हो जो मर्जी रंग हो खड़े हाँ क्योंकि साढ़े गुरु नानक साहब जी ने कहा सरबत का सब तो पहलो यही कहना चाहवागा वीडियो देखने तो बाद के बहुत बहुत धन्यवाद सरदार जी तुम मुसलमाना के नाल इस मुश्किल की घड़ी के खड़े जे इस तरह ही है जी देखो जी सरदार जी उन्होंने सानू गल दसी है बिल्कुल मैनू एक गल नोट हुई उत्थे कि ना सिर्फ ये साडी मदद कर रहे हैं बिल्कुल उन्होंने मुश्किल दे विच फसे लोगों की राशन पानी की उन्होंने उस मुश्किल चो कढ़न की बिल्कुल बल्कि उन्होंने रीकंस्ट्रक्शन का भी जिहड़ा हैगा ना बजट अपना दसते पे है भी असीं इन्ने इन्ने पैसे जिहड़े इकट्ठे कर ले इकट्ठे कर ले यार इन्नी फंड रेजिंग हुई है हाँ जी और देखो मेरी सुनो गल यार बंदे का दिल चैक करो यार हाँ जी बंदे का दिल चैक करो उन्होंने की जरूरत है ये दसन की कि यार फलाने तो इना फंड लिया फलाने तो इना फंड लिया फलाने तो यार उन्होंने साफ दिल ही देखो उन्होंने दिल किड्डा खालस है यार किड्डे खालस दिल के नाल अगली तरह मुसलमान भरावान के नाल खड़े है और यार वकार भिंडर साहब जिहड़े है उन्होंने अगला साढ़े टिकटॉकर बड़े मशहूर है उन्होंने अगला वह भी उन्होंने अगला इसे काम के ही लगे ने और इसे काम के रवि खालसा पंजाबी लहर के जिहड़े भरा है वह भी लगे हुए ने यानी कि फलूट के पाकिस्तान जिहड़े लोग अफेक्टिड हुए फलूट के नाल और यह सारा जिहड़ा उन्होंने अगला तहरीक शुरू की है और रवि खालसा सिंह रवि सिंह खालसा साहब ने बिल्कुल जी बिल्कुल ते असी मैं तो यार इनका बहुत ही शुक्र गुजार हैं यार देख ना मेरी सुन गल अहमद देख बहुत सारे साढ़े हमसाए ममालक है हाँ जी ठीक हो गया जिंद कई मुस्लिम ममालक भी है
उन्होंने कोई इस तरह की तहरीक साढ़े मुल्क के शुरू की है कि वह लोगों के नाल यानी कि लाइव रबते होने पिछों बैकअप देन मदद देन साढ़े लोगों को नए कार बना के देन राशन देन उन्होंने हर सहूलत यार पूरी कर यानी कि सल्यूट है यार सल्यूट है जी रवि खालसा सिंह वाले रवि सिंह खालसा वाले ने किया बड़ा वधिया किया बिल्कुल दसन की जरूरत नहीं सी बिल्कुल जी बिल्कुल लैट बंद हो गई है बाकी ये सी अपनी अज की वीडियो बिल्कुल जी तो मिलते हैं आप नैक्सट वीडियो के बिल्कुल जी तब तक के लिए गुड बाय।